हेलो दोस्तों, अगर आप लेना चाहते हैं ट्रू वायरलेस ईयरफोन या TWS किसी भी अच्छे ब्रांड का, तो ब्रांड का नाम आएगा तो बोट का नाम ज़रूर आएगा। और अगर बोट का नाम आएगा तो फिर TWS 121 V2 इज़ वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल ट्रूली वायरलेस ईयरफोन्स फ्रॉम बोट। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में कुछ अच्छाइयाँ और कुछ बुराइयाँ, जिससे आपको इसको लेने में बहुत हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों, गुड पॉइंट की बात करेंगे तो उसकी प्राइस 799 से 999 फ्लिपकार्ट अमेज़ॉन में आपको ये कभी भी मिल जाएगा। बोट के ब्रांड का विश्वास और उसकी गुड वारंटी कवरेज, साथ में ये बहुत ईजिली पहरे हो जाता है और इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छी लगी। अब बात करते हैं इसकी कॉन्स के बारे में। तो उसकी लिड की क्वालिटी मुझे उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी। माइक्रो USB पोर्ट चार्जिंग की जगह इसका C टाइप पोर्ट होता तो काफ़ी बेटर होता। इन दोनों में आपस में थोड़ा सा लैग है। और अगर बात करें कि पेयरिंग में, तो गेम खेलने में आपको मज़ा नहीं आएगा क्योंकि थोड़ा सा लैग आपको देखने को मिल सकता है। साथ ही में जो उसके लेफ्ट और राइट दोनों की कान में फिटिंग आपको थोड़ी सी अनकंफर्टेबल कर सकती है। तो बस इतना ही। आप ज़रूर बताइएगा क्या इस वीडियो से आपको थोड़ी भी हेल्प हुई। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।